हेलो गाइस, तो कैसे हो आप सभी। स्वागत है आप सभी का मेरे इस छोटे से रील में। तो आप सभी को पता है आजकल नवरात्रे चले थे, तो आज नवरात्रे का लास्ट दिन। तो आज के दिन में हमने जो है यहाँ पे कन्या पूजन हुआ, हवन किया। और उसके बाद जो कन्याएं थी उन्हें खाना खिलाने लगे। तो ये देख सकते हैं हमारी कन्याएं, और वहाँ पे देख सकते हैं पंडित जी बैठे हुए हैं।